नोटबंदी बाद वडाप्रधान श्री नरेन्द्र मोदी आज पहली बार गुजरात ना प्रवासे आव्या हता। नरेन्द्र मोदी द्वारा कांकरेज गाय ए टू अमूल दूध प्रोजेक्ट, बनास डेरी द्वारा हाथ धरायेलो मध प्रोजेक्ट, अत्याधुनिक चीज अने वे प्लांट सहित 6 प्रोजेक्ट नु उद्घाटन करवामां आव्युं हतुं। મોદીએ કહ્યું હતું કે 8 નવેમ્બર બાદ જેમણે નવા પાપ કર્યા છે તેઓ બચી નહીં શકે। સમય આવ્યો છે કે ગુજરાત હવે સ્વીટ કાંતિનું નેતૃત્વ કરે। તેમણે સમય આવીએ સંસદમાં વિપક્ષના આરોપનો જવાબ આપવાની પણ તૈયારી દાખવી હતી। વિપક્ષો લોકસભામાં બોલવા દેતા નથી એટલે જનસભામાં બોલી રહ્યો છું। ચૂંટણી સમયે તમામ રાજકીય પક્ષો સામસામે આવી આક્ષેપબાજી કરે છે, પરંતુ મતદાર યાદી અને મતદાનની કામગીરીમાં બધા પક્ષો સાથે મળીને લોકશાહીની જવાબદારી નિભાવે છે। નોટબંધીના મામલે પણ હું વિરોધ પક્ષને કહેવા માંગુ છું કે આ મામલે મારો વિરોધ કરો, પરંતુ પ્રજાને બેકિંગ શીખવાડો, બધા સાથે મળી દેશનું ભાગ્ય બદલીએ, તેનો રાજકીય ફાયદો તમે પણ ઉઠાવી શકો છો। શ્વેત ક્રાંતિ કરનાર ગુજરાત હવે સ્વીટ ક્રાંતિ તરફ વધી રહ્યું છે, ત્યારે ગુજરાતમાં દિવેલા, એરંડા અને ઇસબગુલની પણ વેલ્યુ એડિશન વધારીને તેના માટે સાબરકાંઠા અને બનાસકાંઠાની ડેરીઓએ આગળ આવવું જોઈએ। વડાપ્રધાન મોદીએ કહ્યું હતું કે 8 પહેલા મોટાની બોલબાલા હતી, જ્યારે 8 નવેમ્બર પછી દેશમાં નાનાની બોલબાલા શરૂ થઈ હોવાનો ઉલ્લેખ કરતા મોદીએ જણાવ્યું હતું કે 500 અને રૂપિયા 100 ચલણી નોટો ચાલુ હતી, ત્યારે રૂપિયા 20, 50 કે 100 કોઈ મૂલ્ય નહોતું, પણ હવે દેશમાં આ નાની નોટોની કિંમત વધી છે, જે બતાવે છે કે દેશમાં નાના લોકોની તાકાત વધવા લાગી છે, ગરીબ અને સામાન્ય માનવીની તાકાત વધી છે। નોટબંધીની મારી લડાઈ આતંકવાદ સામે છે, નકલી નોટ આતંકવાદ મુખ્ય તાકાત હતી, તેમના આ કારોબારનો મૃત્યુ ઘટ વગાડ્યો છે, ભ્રષ્ટાચાર અને કાળાધન રાખનારને પણ સબક મળ્યો છે। વડાપ્રધાને ખોખારીને કહ્યું હતું કે હું ઈમાનદાર લોકો સાથે ઉભો છું, 70 વર્ષ સુધી ઈમાનદાર નાગરિક પરેશાન હતો, આજે તેમને નોટબંધીને મામલે ભડકાવવામાં આવે છે, પરંતુ 125 કરોડ દેશવાસીઓને નમન કરું છું કે તેઓ સરકારના આ નિર્ણયને સાથ આપ્યો છે। નોટબંધીના નિર્ણય અંગે તેમણે ભારત સંસ્કાર અને ચાવણક કૃષિના મૃત્યુ પછી શું જોવાનું આનંદી જીવોની ફિલોસોફીને યાદ કરતા જણાવ્યું હતું કે મારા દેશનો નાગરિક મૃત્યુ બાદ મારું નહીં પરંતુ મારા પછીનું પેઢીનું વિચારવાળો છે, તેથી સ્વાર્થી નથી, તેથી પોતાના માટે નહીં પણ ભાવિ પેઢીના સુખ માટે જીવવાવાળો મારા દેશનો નાગરિક છે। ઉર્ફે ગલબા કાકાની જન્મજયંતિના 100 વર્ષ પૂરા થતા દૂધ ઉત્પાદકોએ ગલબા કાકાની જન્મશતાબ્દી ઉજવવાનો નિર્ણય કર્યો છે। મારા જિલ્લાના છેવાડાના ગામમાં રહેતી કોઈ પણ વિધવા બેન દાંતરડાના હાથા પર સ્વમાનભેર જીવન ગુજારી શકે। કેમ જો બધા મજામાં? પર આ બધા સુખમાં ને? અંબામાં આશીર્વાદ બરાબર છે ને? આપણા નરેન્દ્રભાઈ હિન્દીમાં કેમ બોલે છે? અરે દેશ કો ભી તો પતા ચલના ચાહીએ કે બનાસકાંઠા કા કિસાન કૈસા કામ કરતા હૈ। मरुभूमि में भी जान भरने की ताकत अगर है तो बनासकांठा के किसान में है, उत्तर गुजरात के किसान में है, जो अपना पसीना बहा करके जमीन में जान भर देता है। और इसलिए देश को पता चले कि इस बनासकांठा जिला पाकिस्तान की सीमा पर बिना पानी बिना बरसात रेगिस्तान जैसी जिंदगी गुजारता हुआ इंसान अपने पराक्रम से पुरुषार्थ से अपने भाग्य को कैसे बदल सकता है, इसका ये जीता जागता उदाहरण ये जिले के नागरिक हैं, उनका पुरुषार्थ है और उनकी सफलताएं हैं। जहां श्वेत क्रांति हुई वहां अब स्वीट क्रांति भी होने वाली है, मधु क्रांति। शहद बनास ने डेयरी के दूध की जैसी व्यवस्था की है, किसानों को शहद के लिए मधुमक्खी पालन के लिए ट्रेनिंग देना शुरू किया।
आज उस हनी में से पहला पैकेजिंग बना करके उन्होंने मार्केट में रखा है। मेरा पूरा विश्वास है गुजरात में जो डेयरी का नेटवर्क है और करीब करीब सभी जिलों में डेयरी का नेटवर्क है, किसानों की समितियां बनी हुई है, दूध के साथ साथ खेतों में अगर मधुमक्खी पालन भी किसान पकड़ ले तो जैसे दूध भरने जाते हैं वैसे मधु भरने जाएंगे, मध भरने जाएंगे, शहद हनी ले जाएंगे और डेयरी की गाड़ियों में दूध भी जाएगा, शहद भी जाएगा। एक्स्ट्रा प्रॉफिट, एक्स्ट्रा बेनिफिट, अतिरिक्त कमाई का एक नया रास्ता। गुजरात के सभी डेयरी, सभी किसान इस रास्ते पर चल करके इस श्वेत क्रांति के साथ साथ स्वीट क्रांति को भी ला सकते हैं, ऐसा मेरा विश्वास। आप मुझे बताइए, 8 तारीख के पहले 100 की नोट की कोई कीमत थी क्या? 50 की नोट की कोई कीमत थी क्या? 20 की नोट की कोई कीमत थी क्या? छोटे को कोई पूछता था क्या? हर कोई बड़ों को ही पूछता था, 1500 1500 1500। 8 तारीख के बाद देश देखिए 100 का मूल्य कैसा बढ़ गया, कैसी ताकत बढ़ गई, उसकी जान आ गई। भाइयों बहनों, जैसे 8 तारीख के पहले बड़ों की पूछ होती थी, 1000 और 500 की ही गिनती गिनी जाती थी, 20 50 100 को कोई पूछता नहीं था, छोटे की तरफ कोई देखता नहीं था, 8 तारीख के बाद बड़ों की ओर कोई देखने को तैयार नहीं है, सब छोटे के लिए तैयार हो गए हैं। भाइयों, ये फर्क आया है। और जैसे बड़ी नोट नहीं, छोटी नोट की ताकत बड़ी है, बड़े लोग नहीं, छोटे लोगों की ताकत बढ़ाने के लिए यह बहुत बड़ा फैसला मैंने किया। देश का गरीब, देश का सामान्य मानवी, जैसे 100 रुपये की ताकत बढ़ गई, वैसे गरीब की ताकत बढ़ाने के लिए यह मैंने काम किया है। आप कल्पना कर सकते हैं भाइयों, आपने देखा होगा, कुछ भी खरीद करने जाओ, कच्चा बिल की पक्का बिल, बिल मांगोगे तो छोटा व्यापारी भी कहता है नहीं नहीं बिल में लेना है तो दूसरी दुकान पे जाओ, कैश देना है तो ले आओ, ऐसा ही चला। मकान चाहिए, मकान वाला कहता है चेक में इतना, रोकड़े में इतना। अब वो गरीब आदमी रोकड़ा लाएगा कहां से? भाइयों बहनों, इस प्रकार से नोटें छापते गए छापते गए छापते गए और देश, उसका अर्थतंत्र ये नोटों के ढेर के नीचे ही दबने लग गया। भाइयों बहनों, मेरी लड़ाई है आतंकवाद के खिलाफ, आतंकवादियों को ताकत मिलती है जाली नोट से, और हम तो सीमा पार क्या हो रहा है सब जानते हैं, पड़ोस में ही रहते हैं, कैसी मुसीबतें हमें झेलनी पड़ी है ये बनासकांठा पाटन जिले के लोग ज्यादा जानते हैं। भाइयों बहनों, जाली नोट के कारोबारी हिंदुस्तान में जितनी हो हल्ला है ना, उससे ज्यादा बाहर है, जाली नोटों के कारोबारियों में बाहर है। नक्सलवाद, सारे नौजवान सरेंडर होकर के वापिस आने लगे हैं, हर किसी को लगता है अब मुख्य धारा में वापिस आना चाहिए। आतंकवादियों को जहां से ताकत मिलती थी उन रास्तों को रोकने में सफल हुए। ये जाली नोट का कारोबार, उसका मृत्युदंड एक निर्णय से किया है भाई। भ्रष्टाचार, काला धन, ये भ्रष्टाचार और काले धन में पीड़ा किसको होती थी? किसी बेईमान को न भ्रष्टाचार से परेशानी थी न काले धन से परेशानी थी।
एक भ्रष्टाचारी को दूसरे भ्रष्टाचारी को कुछ देना भी पड़ता था तो भी देने वाला भ्रष्टाचारी दुखी नहीं था। अगर दुखी कोई था तो इस देश का ईमानदार नागरिक दुखी था, परेशान था तो इस देश का ईमानदार नागरिक परेशान था। 70 साल तक इन ईमानदार लोगों को, 70 साल तक इन ईमानदार लोगों को आपने लूटा, आपने परेशान किया, उसको जीना मुश्किल कर दिया। आज मैं जब ईमानदारों के साथ खड़ा हूं तो अब ईमानदारों को भड़काया जा रहा है और मुझे खुशी है। मेरे ईमानदार देश के नागरिकों ने लाखों भड़काने के बावजूद भी सरकार के इस निर्णय का साथ दिया है। मैं 125 करोड़ देशवासियों को सत सत नमन करता हूं कि इतना बड़े काम में उन्होंने मेरी मदद की। भाइयों बहनों, आजकल बड़े बुद्धिमान लोग भाषण सुनाते हैं कि मोदी जी आपने इतना बड़ा निर्णय किया लेकिन हमारे जीते जीते कोई लाभ नहीं मिलेगा, मरने के बाद मिलेगा। भाइयों बहनों, हमारे देश में एक चार्वाक ऋषि हो गए। ये चार्वाक ऋषि कहते थे ऋणम कृत्वा धृतम पिबेत। वो कहते थे अरे मृत्यु के बाद क्या होने वाला है, कौन जाता है, जो मौज करनी है अभी कर लो, जो खाना है खा लो, घी पीना है पी लो, आनंद से जी लो। इस चार्वाक की फिलॉसफी को कभी भी हिंदुस्तान ने स्वीकार नहीं किया। हमारा तो देश ऐसा है, बूढ़ा गरीब मां बाप, पैसे बहुत कम हो तो बूढ़ा बाप और बूढ़ी मां बात करते हैं कि ऐसा करो, शाम को सब्जी बनाना बंद कर दो, थोड़े पैसे बच जाएंगे तो मरने के बाद बच्चों के काम आ जाएंगे। मेरा देश, मरने के बाद मेरा क्या होगा ये कभी चिंता नहीं करता है। मेरा देश, मेरे बाद की पीढ़ियों का भला क्या हो यह सोचने वाला देश है। मेरा देश स्वार्थी लोगों का देश नहीं है। मेरे देश का चिंतन सुख के लिए, खुद के सुख के लिए जीने वाला नहीं है। मेरा देश का चिंतन भावी पीढ़ियों के सुख के लिए चलने वाला है। ये नए चार्वाक लोग जो पैदा हुए हैं, ऋणम कृत्वा धृतम पिबेत, ये जो बातें करने वाले लोग हैं, चलने दी नहीं जा रही है। हमारे देश के राष्ट्रपति सार्वजनिक जीवन में उतना इतना लंबा अनुभव है, शासन चलाने वाले श्रेष्ठतम लोगों में से हमारे राष्ट्रपति जी रहे हैं। वो अलग राजनीतिक विचारधारा में पले बड़े हैं लेकिन देश की संसद में जो कुछ भी हो रहा था उससे इतने पीड़ित हो गए, इतने दुखी हो गए कि 2 दिन पहले उनको सांसदों को सार्वजनिक रूप से टोकना पड़ा, विरोध पक्ष को नाम देकर के टोकना पड़ा। और मैं हैरान हूं, सरकार कहती है हम चर्चा चाहते हैं, सरकार कहती है प्रधानमंत्री बोलने के लिए तैयार है, सरकार कहती है प्रधानमंत्री आकर के कहने को तैयार है, लेकिन उनको मालूम है उनका झूठ टिक नहीं पाता है और इसलिए वो चर्चा से भागते रहे हैं। और इसलिए लोकसभा में मुझे नहीं बोलने दिया जाता, मैंने जनसभा में बोलने का रास्ता चुन लिया है भाई। और जिस दिन मौका मिलेगा लोकसभा में भी 125 करोड़ देशवासियों की आवाज मैं जरूर पहुंचाने का प्रयास करूंगा। मेरे भाइयों बहन, भाइयों बहनों, मैं विरोधी दल के मित्रों से आज महात्मा गांधी की इस धरती से, सरदार वल्लभ भाई पटेल की इस धरती से,
सार्वजनिक रूप से आग्रह करना चाहता हूं। जब चुनाव होते हैं हम सभी दल एक दूसरे के खिलाफ बोलते हैं, आरोप प्रत्यारोपण करते हैं, अच्छी और बुरी नीतियों की चर्चा करते हैं, हर प्रकार से अपने विरोधियों पर जैसा मारना मार कर सकते करने की कोशिश करते हैं, सभी दल करते हैं, भारतीय जनता पार्टी भी करेगी, कांग्रेस भी करेगी, बाकी सब छोटे मोटे दल भी सब करते हैं, लेकिन सभी पार्टियां एक काम जरूर करती है, क्या? मतदाता सूची को ठीक करना, अधिकतम लोग मतदान करने आए इसकी चिंता करना, मतदाताओं को कैसे बटन दबाना वो सिखाना सभी दल करते हैं। एक तरफ तो नीतियों का विरोध करते हैं, दूसरे को पराजित करने की ताकत लगाते हैं, लेकिन दूसरी तरफ सब मतदाता सूची पे ध्यान देते हैं, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन पे ध्यान देते हैं, अधिक लोग मतदान करने के लिए आए इस पर ध्यान देते हैं। क्यों? क्योंकि लोकशाही हम सबकी जिम्मेवारी है। मैं विरोध पक्ष के मित्रों से कहना चाहता हूं, आप ये तो नहीं कहने की हिम्मत कर रहे हो कि मोदी 1000 और 500 वाला नीट वापिस ले लो, क्योंकि आपको मालूम है जनता का मिजाज बदला हुआ है। हां, कुछ लोगों ने कहा, अच्छा मोदी जी ये तो ठीक है, लेकिन ऐसा करो एक हफ्ते के लिए रोक लो। क्यों भाई? ये हफ्ते में कौन सा जादू होने वाला था? ये एक हफ्ता रोकने के इरादा क्या था? लेकिन कोई दल ये नहीं कहता है कि निर्णय को रोल बैक करो, सब दल कहते हैं ठीक से लागू करो। मैं सभी दलों से कहना चाहता हूं कि जैसे चुनाव में हम एक दूसरे का घोर विरोध करते हैं, लेकिन मतदान बढ़ाने के लिए मेहनत करते हैं, मतदाता सूची के लिए मेहनत करते हैं, इलेक्ट्रॉनिक मशीन की ट्रेनिंग के लिए मेहनत करते हैं, आज समय की मांग है कि आप खुल करके मेरा विरोध करिए, मेरी आलोचना करिए, लेकिन लोगों को बैंकिंग सिखाने के लिए काम कीजिए, इलेक्ट्रॉनिक पद्धति से पैसे कैसे लिए जाते दिए जाते ये सिखाइए। हम सब मिलकर के देश को भाग्य बदलने का एक ऐसा उत्तम अवसर आया है, हम सब उसको काम करें और आप भी फायदा उठाइए। मुझे खुशी होगी मेरे विरोधी दल के लोग जन जन को इस काम में लगा करके अगर राजनीतिक फायदा उठाते हैं तो देश का भला हुआ, इसका मुझे आनंद होगा भाइयों। अरे राजनीति से ऊपर राष्ट्र नीति होती है, दल से बड़ा देश होता है। भाइयों बहनों, गरीबों पे बातें करना अलग होती है, गरीबों के लिए नीतियां बना करके कठोरता से लागू करने के लिए समर्पण का भाव लगता है, और समर्पित भाव से आज ये सरकार आपकी सेवा में लगी।